हेलो गाइस, व्हाट्सअप, कैसे हो आप सब लोग। तो गाइस आज मैं MT-15 का साउंड फिर से एक बार और साउंड चेंज करने वाला हूं मैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा गाइस, ऐसा ही मजेदार वीडियो देखने के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight. तो देख सकते हो यहाँ ड्रिल करने के लिए ड्रिल मशीन ला चुका है। इधर नीचे होल करने वाला है हम। तो ये मेरा फर्स्ट एक्सपेरिमेंट कह सकते हो। तो टेस्ट करता है गैस, कैसा करता है आप लोग देखते रहे ना। तो देख सकते हो गाइस साउंड कैसा आ रहा है। तो एक्सीलरेटर थोड़ा देना, थोड़ा सा। आप लोग ने देख लिया है मैंने साउंड कैसा सेंस किया। तो फायरफ्लाई देख लेना गाइस कैसा साउंड आता है। तो देख सकते हो आप लोग कैसा आ रहा है। तो ज़्यादा खर्चा भी नहीं होगा और एग्जॉस्ट लगाने के बाद कुछ जरूरी नहीं है, बहुत अच्छा साउंड कर रहा है। तो आज के लिए इतना ही गाइस, बाय बाय, टेक केयर।